यहाँ आई थी तो मुझे काफ़ी क्रोनिक प्रॉब्लम थी और काफ़ी एक्यूट पेन था, लेकिन 5th डे ही मेरी सारे पेन चला गया और आई एम फीलिंग मच बेटर राइट नाउ। तो ये पेशेंट मेरे पास में आए हुए हैं लोअर बैक पेन, और पेन इनका लोअर बैक से पीछे की तरफ नहीं जाता, फ्रंट ऑफ द थाइज से लेके यहाँ तक, नी तक। तो बहुत सारे पेशेंट ऐसे हैं जो बोलते हैं उनका फ्रंट थाइज से नी तक पेन जा रहा है, या फिर नीचे तक भी जाता है कभी फ्रंट थाइज से, ग्रोइंग एरिया में फील हो रहा है। और साथ में उनको पूरे दोनों लेग्स के अंदर क्रैम्प, इधर क्रैम्प आता था ना ये दोनों तरफ, फील रात में, और नींद नहीं आती थी पेन की वजह से, इस तरह की प्रॉब्लम हो रही थी। तो मैंने इनका कायरोप्रैक्टर एडजस्टमेंट कर रहा हूँ, और साथ में कुछ इनको न्यूट्रिशंस गाइडेंस दिए हैं, वो काफी हेल्पफुल है। मैं एक बार एडजस्ट करता हूँ, आप देखिए किस तरह से कर रहा हूँ। इधर टर्न करिए मेरी तरफ, लंबा सांस, बिल्कुल रिलैक्स छोड़िए, रिलैक्स, ब्रीथ इन, पकड़ के रखिए, लंबा सांस, बस हो गया। तो ये है L4 L5 लेवल, जहां इनका पेन है, और उसी को एडजस्ट करने जा रहा हूं मैं। लंबा सांस लीजिए, वेरी गुड। अब हम आ गए हैं L4, ये था L5 L4 L3, तो L3 L4 लेवल है। तो L3 L4 लेवल पे ट्रांसफर प्रोसेस पे लंबा सांस, वेरी गुड। अभी मैं कर रहा हूँ L3 लेवल पे लंबा सांस, वेरी गुड। उल्टा लेते, क्योंकि इनका देखो जॉब है टीचिंग का, तो ये काफी इनको खड़े रहना पड़ता है, झुकना पड़ता है बुक्स वगैरह चेक करने के लिए। तो आप देख रहे हैं हम पे पहले से काफी बेटर है, लेकिन अभी भी है, तो इसको इम्प्रूव करेंगे धीरे धीरे। और सांस लो लंबा, छोड़िए, वेरी गुड। सांस लो, छोड़ो, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, रिलैक्स। सांस छोड़िए, लंबा सांस छोड़िए, वेरी गुड। स्ट्रेट, लूज, लूज लूज लूज, वेरी गुड। छोड़ो, बैंड करो, पेनफुल है, बैंड करो, सीधा लेटो, लंबा सांस, छोड़ो, सेम C5 C6 लेवल, लंबा सांस, छोड़ो। Now coming on the C1 and C2 level, transfer rotation on the C1 C2 लेवल पे लंबा सांस, छोड़ो, बहुत बढ़िया, रिलैक्स। एल्बो क्लोज करो, लंबा सांस, लीन कर दो पूरा, लेग्स वहीं छोड़ना है, रिलैक्स छोड़ो पूरी बॉडी को, एल्बो क्लोज रखो, लीन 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 लीन, वेरी गुड। सीधा रखो हाथ, ऐसे रखना, नीचे करो दोनों हाथ, बिल्कुल लीन कर दो, लेग्स वहीं छोड़ दो और पूरा लीन कर दो बॉडी, लीन लीन, बहुत बढ़िया। एक बार इनसे खुद फीडबैक लेते हैं कि एडजस्टमेंट के बाद में और ट्रीटमेंट देने के बाद में आप कैसा फील कर रहे हैं। बताइए आपको कैसा लग रहा है? मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है। जब मैं यहाँ आई थी तो मुझे काफ़ी क्रोनिक प्रॉब्लम थी और काफ़ी एक्यूट पेन था, लेकिन 5th डे ही मेरी सारे पेन चला गया और आई एम फीलिंग मच बेटर राइट नाउ।
तो आपको जो ये पेन था वो कितने साल से हो रहा था? मुझे वो 2 साल से पेन 2 था। साल से प्रॉब्लम हो रही थी और ये 2 साल से उसका सॉल्यूशन भी ढूंढ रहे थे, इनको खुद नहीं समझ में आ रहा था क्या करना चाहिए हाँ जी। क्या नहीं करना चाहिए। तो इनको आपको किसने सजेस्ट किया कि ये ट्रीटमेंट लेना नहीं, चाहिए? मुझे सोशल मीडिया से अच्छा। सजेस्ट किया। तो इनको सोशल मीडिया से पता चला कि इस तरह का कोई ट्रीटमेंट होता है, इट्स हेल्प यू आउट और डेफिनेटली इनको इम्प्रूवमेंट भी मिला। जो बॉडी में क्रैम्प वगैरह था उसके लिए न्यूट्रिशन सजेस्ट किया मैंने कि ये न्यूट्रिशन से शुरू करो आपने, तो उसको भी उन्होंने स्टार्ट किया। तो ये दोनों चीजें कॉम्बिनेशन में जब हमने किया तो काफी इम्प्रूवमेंट आया। थैंक यू वेरी मच।